गाइस आज जो हम बताने वाले हैं आप लोग सोच के तो हैरानी हो जाने वाले हैं। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे अमेजिंग वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे। मुझे काफ़ी डर लग रहा है जो आज हम ऐसी जगह पे आए हैं जिन्हें आप लोग सुनेंगे तो डर जाएंगे। काफ़ी डर लग रहा है मुझे यहाँ पे और काफ़ी अजीब अजीब आवाज़ आ रही है। आप लोग सुनिए ध्यान से, सुनिए आप लोग। नेक्स्ट वीडियो में बहुत बोल रहा है।